हेलो बच्चों, आज हम ट्रेस करेंगे रैबिट, डॉग, फिश और कैट। तो चलिए बच्चों, सबसे पहले ट्रेस करते हैं रैबिट। बच्चों, हमने रैबिट का फेस ट्रेस कर दिया है। रैबिट का फेस ट्रेस करने के बाद अब ट्रेस करेंगे डॉग। बच्चों, हमने डॉग का फेस ट्रेस कर दिया है। डॉग का फेस ट्रेस करने के बाद अब ट्रेस करेंगे फिश। बच्चों, हमने फिश को ट्रेस कर दिया है। अब हम ट्रेस करेंगे कैट। बच्चों, आज हमने क्या क्या ट्रेस किया? रैबिट, डॉग, फिश और कैट। चलिए बच्चों, अब इनको वापस वाइप कर देते हैं। कपड़े की मदद से इनको साफ कर देते हैं। Thanks for watching. Subscribe for more videos.